स्नोरिंग का बहुत प्रॉब्लम है, जिसके कारण मेरे फ्रेंड सो नहीं पाते रात में, इतना मतलब जोर जोर से खराटे लेते हैं वो। तो उसने मुझसे पूछा कि हम उनका कुछ सोल्यूशन दे सकते हैं क्या। एक इजी सोल्यूशन दे तो अपना कान में रुई डाल दे, एक्चुअली जस्ट किडिंग। तो सोल्यूशन ये है, अगर उनका हस्बैंड को स्नोरिंग हो रहा है, वन ऑफ द चांसेस ये है कि उनको वेट बहुत ज़्यादा है। वेट ज़्यादा होने से क्या होता है, मेरा जब एब्डोमिनल फैट इंक्रीज होता है, मेरा डायफ्राम में प्रेशर क्रिएट होता है, ऑटोमेटिकली हम सोते हैं स्नोरिंग हो जाता है। एट द सेम टाइम अगर इस एरिया में चिन एरिया में फैट ज़्यादा होता है, वो भी स्नोरिंग इंक्रीज करता है। तो सोल्यूशन क्या है, 3 स्टेप्स में बताऊंगा, बहुत ही सिंपल है, उनको फॉलो करना। क्या है, लो कार्ब डाइट फॉलो करना है, तो मुझे वेट लॉस में हेल्प करेगा। वेट कम होगा, ऑटोमेटिक स्नोरिंग कम हो जाएगा। विटामिन D1 एंड विटामिन D3 लेना चाहिए, बेसिक सप्लीमेंटेशन है, वो भी मुझे बहुत हेल्प करेगा अगर स्नोरिंग है, राइट। नंबर 3, मुझे इंटरमिटेंट फास्टिंग फॉलो करना चाहिए, क्योंकि वो भी मुझे वेट लॉस में हेल्प करेगा।